हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका माइलो फैमिली चैनल में। बेबी की फीडिंग रूटीन का एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट बेबी को बर्प या डकार दिलाना होता है। न्यू पेरेंट्स के मन में बर्पिंग को लेकर कई सारे सवाल होते हैं, जैसे बर्प कब कराएं, किस पोजीशन में कराएं और बर्प करवाते हुए किन टिप्स को फॉलो करें। आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सभी एस्पेक्ट्स को डिटेल में कवर करेंगे। वैसे अगर आप फैमिली प्लानिंग के बारे में सोच रहे हैं या प्रेगनेंसी के खूबसूरत सफर में कदम रख चुके हैं या फिर एक नन्ही सी जान को जन्म दे चुके हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से माइलो एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। माइलो ऐप पर आप कई सारे इंपॉर्टेंट टूल्स को फ्री में एक्सेस कर सकते हैं और एक्सपर्ट से बात भी कर सकते हैं। इसके अलावा भी यहाँ और बहुत कुछ मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। What is burping and why is it important? बर्पिंग या डकार दिलाने से बेबी के टमी से एक्स्ट्रा गैस निकल जाती है। बेबी को हर फीड के बाद बर्प कराना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि जब बेबी फीड करते हैं तब कुछ एयर बबल्स स्टमक में आ जाते हैं, जिनकी वजह से बेबी अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। बर्प दिलाने से गैस को रिमूव किया जा सकता है और ऐसा ना करने से बच्चों के पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है और वो दूध भी पलट देता है। साइंस ऑफ ट्रैप्ड गैस। आपको इन साइन से पता चलेगा कि बेबी के टमी में गैस ट्रैप हो गई है। अगर बेबी बहुत ज्यादा रो रहा है, बेबी की बैक आर्क शेप्ड हो गई है, अब बेबी अपनी लेग्स को टमी के पास ला रहा है, बेबी अपने फिस्ट को बंद कर रहा हो। व्हेन टू बर्प योर बेबी? बेबी को हर एक फीड के बाद बर्प जरूर करवाना चाहिए। कुछ बेबीज को फीड के बीच में भी बर्प करवाना पड़ता है। हाउ टू बर्प योर बेबी? बेबी को बर्प कराने के लिए पेरेंट्स डिफरेंट पोजीशंस का यूज करते हैं। आप सभी को ट्राई करके देखिए कि आपके बेबी के लिए कौन सी पोजीशन वर्क करती है, या फिर आप कॉम्बिनेशन भी यूज कर सकते हैं। ओवर द शोल्डर। आप बेबी के हेड को अपने शोल्डर पर रेस्ट कराएं और दूसरे हाथ से बेबी की बैक को लाइटली नीचे की ओर पैट या फिर रब करें। टिप: आप अपने हैंड को हल्का सा कप शेप कर ले, क्योंकि वो बेबी के लिए फ्लैट हैंड से ज्यादा कंफर्टेबल होती है। सिटिंग ऑन योर लैप। आप अपने बेबी को अपनी गोद में बिठाकर एक हाथ से बेबी की चेस्ट को सपोर्ट करें और दूसरे हाथ से बेबी की बैक को हल्का सा रब करें या फिर पैट करें। टिप: कुछ समय तक आप धीरे धीरे बेबी की बैक को रब करते रहें। लाइंग अक्रॉस योर लैप। आप बेबी को लैप में पेट के बल लिटा लें और बैक पर धीरे धीरे टैप या फिर रब करें। टिप: आप अपने पास एक साफ कपड़ा या हैंकी रखें, जिससे आप बेबी का फेस वाइप कर सकते हैं बाय एनी चांस अगर बेबी दूध पलट देता है तो। सम अदर टिप्स: बर्प कराते हुए कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। पिक द राइट टाइम। न्यूबॉर्न बेबीज को जल्दी जल्दी बर्प कराना होता है, यानी कि 1 से 2 आउंस फॉर्मूला मिल्क के बाद या फिर 5 से 10 मिनट ब्रेस्ट फीड कराने के बाद भी बर्प करा सकते हैं, ताकि बेबी अनकंफर्टेबल बिल्कुल भी ना हो। प्रोवाइड सपोर्ट। बर्प कराते हुए बेबी के हेड और नेक को एक हाथ से सपोर्ट करें ताकि बेबी कंफर्टेबल रहे। बी पेशेंट। कुछ बेबीज जल्दी से बर्प कर देते हैं, जबकि कभी कभी बर्प करने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। आप पेशेंस के साथ बर्प कराएं। हैव जेंटल मोशन। बेबी को हल्के से दोनों शोल्डर ब्लेड के बीच से नीचे तक रब या फिर पैट करें। वॉच फॉर साइंस। आप चेक करते रहें कि बेबी फीड लेते हुए अनकंफर्टेबल तो नहीं हो रहा है। अगर ऐसा हो रहा है तो आप बेबी को बर्प करा दें। कीप योर बेबी अपराइट। फीड लेने के कुछ देर तक बेबी को अपराइट पोजीशन में रखें ताकि और गैस भी अच्छे से निकल जाए। बर्प कराने से बेबी अनकंफर्टेबल नहीं होते हैं और उनमें पेट में दर्द या फिर दूध पलटने की समस्या भी कम देखने को मिलती है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। कमेंट सेक्शन में हमें अपने विचार जरूर बताएं। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को शेयर करें। साथ ही माइलो फैमिली चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, ताकि टाइम टू टाइम आपको हमारी तरफ से नोटिफिकेशंस आते रहें।